الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبق نمبر 17 مدات مدني قاعده की से हम पढ़ रहे हैं आज हम सबक के अंदर समझेंगे कि मद के माना क्या हैं यानी मद के माना दराज करना खींचना है मद के सबब कितने हैं मद के दो सबब हैं नंबर एक हमजा हमजा यहाँ हमजा का चेहरा भी दिखाया गया है कि हमजा इस चेहरे की हमजा होती है नंबर दो सुकून और सुकून का भी चेहरा दिखाया गया है कि यह हर्फ के ऊपर सुकून इस अंदाज में लिखा होता है मध के हमने पढ़ा कि मद के माना दरास करना और खींचना है और मध के सबब दो हैं हमजा और सुकून मध की इकसाम कितनी है मध की छः इकसाम है किसमें हैं इन छः में से आज के सबक के अंदर हम नंबर एक मद मुतसिल के कायदे को पढ़ेंगे समझेंगे और क़ुरान पाक में किस अंदाज़ में ये कायदे लिखे होते हैं ये भी हम साथ ही समझने की कोशिश करेंगे तजवीज़ तो समझते हैं सबसे पहले मद मतसिल यानी मद मतसल ये होता कैसा है कुरान में लिखा हुआ किस अंदाज़ में होता है इसकी पहचान क्या है मुकम्मल तमाम चीज़ें और पढ़ने में पढ़ा किस अंदाज में जाता है मद मुतल हरूफ मद्दा हरूफ मद्दा की पूरी की पूरी एक तख्ती यानी सबक मदनी कायदे का है जो एक पूरी मुकम्मल वजाहत के साथ डिटेल के साथ समझाया गया है मैं आई बटन के अंदर या जो है शो कर दूंगी आप वहाँ से वजाहत के साथ समझ लीजिएगा लीजिएगाफ मदा तीन होते हैं अब ये हरूफ मदा की आपको पहचान होगी इंशाल्लाह वो वीडियो आप देखेंगी तो दस मिनट के अंदर अंदर आपको हरफ मद्दा की बहुत अच्छी से पहचान हो जाएगी वो तमाम हरफ़ उसके अंदर मुकम्मल है कि पूरा कुरान आपको हरफ मद्दा के कायदे का समझ में आ जाएगा पाँच मिनट या दस मिनट के अंदर हरूफ मद्दा के बाद हरफ मद्दा तीन होते हैं अलिफ मद मद्दा, मद्दा या मद्दा इसकी पूरी पहचान वीडियो में इंशाल्लाह आप देख लीजिएगा जो मैं आई पढ़न में लगा दूंगी हर्फ मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में हो यानी कलमा जो है एक ही हो कलमा अलग ना हो इसी कलमे में हो तो मद मुतसिल होगा जैसे जा आ अब यहाँ पे मद मतसिल की हमें बात समझ आई कि हर्फ मद्दा हो और हमजा हो दो चीज़ें हों हमजा का चेहरा तो हम ऊपर यहाँ देख के आ चुके थे कि हमजा इसको कहते हैं अब हमजा हो हर्फ मद्दा पहले हर्फ मद्दा हो फिर हमजा हो और ये दोनों इसी कलमे में यानी एक ही कलमे में ये दोनों चीजें होनी चाहिए अब इसके पढ़ने का अंदाज क्या होगा क्या तरीक़ेकार होगा तो मद मुतसिल को दो अढ़ाई अलिफ यानी दो उंगलियाँ खोलना अलिफ एक उंगली को कहा जाता है और यह हरफ मदे की तख्ती में आपको शुरू की तख्तिया मदनी कायदे के अंदर बहुत अच्छे से आपको वजाहत के साथ अलिफ के बारे में समझाया गया है कि किस अंदाज़ में खींचा जाता है कुरान पाक के अंदर यानि उंगलियों का अंदाज़ करने को अलिफ कहते हैं और कितनी उंगलियां खुलती हैं किस अंदाज़ में खुलती हैं ये किस अंदाज़ में उंगलियां बंद की जाती हैं और उस उंगली के खोलने या बंद करने की जो कैफियत है जो वक्त है उस वक्त तक अपनी आवाज़ को खींचना यह एक अलिफ़ या दो अलिफ़ या अढ़ाई अलिफ़ की पहचान होती है और ये मुकम्मल आपको बहुत डिटेल में शुरू की वीडियो में करवा चुके हैं इंशाल्लाह इस सबक में भी जितनी कोशिश हो सकेगी आपको मुकम्मल तौर पे समझाया जाएगा यानी चार या पांच हरकत की मेदार तक खींच कर पढ़ेंगे अब यहाँ पे दो तरीके से मदे मतसिल के खींचने की जो मकदार है वो समझाई गई है या तो अलिफ़ यानी उंगलियों के खोलने की मकदार का अंदाज़ा कर लीजिए या जिस तरीके से हम हरक़त पढ़ते हैं किसी हर्फ के ऊपर उस हरकत के लफ्ज़ को चार दफ़ा या पांच दफ़ा हरक़त के साथ बोलने के अंदर उस आवाज़ को जितना टाइम लगता है वो मदे मुत्तसिल की आवाज़ की मकदार यानी इतना खींचना ये इतना खींचना ये अंदाज़ा समझाया गया है कि मद को इतनी मकदार तक खींचना है सबक करते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جيم کے حجے اس طرح کریں. جيم الف زبر جا हमजा जबर आ जा आ, जीम, अलिफ ज़बर, ज़ा, हमजा जबर आ ज़ा, आ, अब यहाँ पे जीम के साथ जो अलिफ लिखा हुआ है तो कायदा ये है कि अलिफ से पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा होगा यहाँ जो हरफ मद्दा कहा था कि पहला हरफ मद्दा हो तो यहाँ पे हरफ मद्दा में से अलिफ मद्दा मौजूद है उसके बाद हमजा इसी कलमे में है तो हरफ मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में हो तो मदे मुत्तसिल होगा जैसे ज़ा आ और इसको हम दो या अढ़ाई अलिफ तक खींच कर पढ़ेंगे जीम या जेर जी हमजा जबर आ जी आ यहाँ पे जीम के साथ या लिखा गया है ओ या पर जजम है या साकीन से पहले जेर हो ये हरफ मद्दा में से एक मद्दा है जिसे हम या मद्दा कहते हैं क्या क्यात है या साकीन यानी यहाँ पर जजम यानी सुकून या पर सुकून हो इससे पहले जेर हो तो ये या मद्दा है या मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में है तो हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में हो मदा मुत्तसिल होगा जैसे जी आ जी आ, जीम या जेर जी एक अलिफ या मद्दा को खींच के पढ़ते हैं हमज़ा, ज़बर आ अब जब यह पूरा कायदा मद मतसिल का मुकम्मल हो गया कि हर्फ मद्दा और हमज़ा अब हम मद मतसिल के कायदे की मुताबिक मकदार खींच के पढ़ेंगे जी आी आओ लाम जबर वल लाम खड़ा जबर ला वल ला हमजा या जेर ई वल ला ई अब यहाँ पर खड़ा जबर जो लाम के ऊपर लगा हुआ है जिसपे मद बना हुआ है खड़ा जबर ये खड़ा जबर ह्रफ मद्दा के कायम मकायम हैं यानी इसको भी हरफ मद्दा की तरह एक अलीफ़ की मकदार के बराबर खींच के पढ़ा जाता है इसीलिए लिए हरफ मद्द की तरह होने की वजह से यहाँ पर हमजा भी मौजूद है एक ही कलमे में है तो खड़ी हरक़ यानी हर्फ मद्दा ही तस्वुर किया जाएगा और हमजा दो चीज़ें एक साथ होने की वजह से यहाँ पर भी मद का कायदा हुआ वल ला वल ला वाओ लाम जबर वल लाम खड़ा जबल ला, लल हमजा या ज ई या मद को हमने एक अलिफ की मकदार खींचा और मद मतसिल को दो अलिफ की मकदार खींच के पढ़ें या अढ़ाई अलिफ की मकदार खींच के पढ़ें मद मतसल का सबक आज की क्लास का हम यही मुकम्मल करते हैं इन इसकी दूसरे वीडियो के अंदर हम कल के सबक के अंदर मजीद और मद मतसल के बारे में समझेंगे उसकी पहचान करेंगे ताकि मुकम्मल तौर पर अच्छे अंदाज में हम पढ़ सकें कुरान पाक में मद मतसिल को समझ सकें अल्लाह रबुज आपको और मुझे हम सब को अपने अमान में रखें ख़ुद भी दीन का इलम सीखते रहें दूसरों को दावत देते रहें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए लाजमी तौर पे कमेंट्स जो भी आपको जैसा भी आपको इस वीडियो में समझ में आए या मज़ीद और जो मालूम आप हासिल करना चाहती हैं मुकम्मल कमेंट्स के अंदर लाजमी तौर पे बताएं इन शो जल्द कोशिश की जाएगी आपको रिप्लाई देने की और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए कि आपके एक शेयर कर देने से किसी का कुरान पाक तजवीद के साथ अच्छा हो सकेगा और आप अपने नाम माल में नकियाँ लिखवा सकेंगी वो पूरी ज़िंदगी आपके वसीले से कुरान काम सीख कर उस अमल करते रहेंगे और आपको पूरी ज़िंदगी नकियाँ मिलती रहेंगी अल्लाह रबुल्ज़त आपको मुझे हम सबको अपनी रहमतों में अपने हफ्जों अमान में रखे पंज वक्त का नमाजी हम सबको बनाए अस्सलामुअलैकुम रही वबरकता